एक दिन एक व्यापारी बाजार से एक तोता खरीद कर लाया। वह तोता बहुत होशियार था और चीजें जल्दी सीख जाता था। एक रात जब सब सो रहे थे, एक चोर घर में चोरी करने घुसा। जैसे ही उसने दरवाजा खोला, तोते ने जोर से चिल्लाना शुरू कर दिया, चोर चोर चोर। चोर घबरा गया और इधर उधर देखने लगा। तभी तोते ने चालाकी से कहा, दरवाजा बाईं तरफ है, लेकिन बाहर पुलिस खड़ी है। ये सुनते ही चोर और ज्यादा डर गया और तेजी से भागने की कोशिश करने लगा, लेकिन तभी घर के लोग जाग गए और उसे पकड़ लिया। व्यापारी ने खुश होकर तोते से कहा, तू सिर्फ बोलने वाला तोता नहीं बल्कि समझदार भी है। सी ज्ञान और बुद्धिमानी ताकत से ज्यादा महत्वपूर्ण होती है।